देखो, यह आदमी अपने खेत में अपनी भेड़ों को कितने अद्भुत तरीके से व्यवस्थित करता है। यदि आप ध्यान से देखेंगे तो आपको 2 कुत्ते दिखाई देंगे जो इसके प्रभारी हैं। जैसे ही आदमी अपनी गाड़ी से बाहर निकलता है और खेत में प्रवेश करता है, वह सबसे पहले खेत का दरवाजा बंद करता है, एक ऐसा संकेत जो कुत्तों के कर्तव्य को सक्रिय करता है। भेड़ें 2 समूहों में विभाजित हो जाती हैं, अलग अलग दिशाओं में जा रही हैं। आप देख सकते हैं कि आदमी का काम केवल गेट खोलना है। कुत्ते बाकी की प्रक्रिया को अच्छी तरह जानते हैं। वे अपना काम तब तक करते हैं जब तक एक भी भेड़ न बचे।